फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये रेडमी का फ़ोन है। नोट 14 प्रो प्लस 5G। इसमें क्या हुआ है कि यूवी ग्लू चला गया है, जो टेम्पर्ड का ग्लू होता है ना, वो चला गया है। इस वजह से इसमें प्रॉब्लम आया है। साउंड हल्का करकराहट सा आ रहा है। इसका एयर स्पीकर है जो डिस्प्ले के साथ इनबिल्ट रहता है, वो इन वारंटी में ही कंसीडर हो रहा है क्योंकि ज़्यादा वो डैमेज नहीं हुआ है। इस वजह से देखिए ये आता है, ये जॉब सीट मैंने हम इसका क्रिएट करके इसका पूरा बग वग सब कुछ बजा वजा कर वीडियो बनाते हैं हम लोग, क्योंकि आगे कंपनी को भेजना रहता है।